अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम अपने बजरी पैरेट को दाना डालने के लिए आए थे। दाना बजरी पैरेट के लिए लाए थे हम ये दाने। और ये हम बजरी पैरेट के लिए पानी की एक बॉक्स लेकर आए थे ताकि हम पहले इसमें पानी पिलाते थे। हमने सोचा अपने बजरी पैरेट को अब इसमें पानी पिलाएंगे। दाना इसके अंदर रख दिए। बजरी पैरेट का हमने जैसे ही एक पॉट खोला तो हमने इसके अंदर एक बजरी पैरेट को मरा हुआ देखा था। दोस्तों, ये हमने पॉट के अंदर पानी तो डाला नहीं था, लेकिन हमारे बजरी पैरेट को इन बजरियों ने बहुत बुरी तरह से मारा है। ये देखें, ये बहुत बुरी तरह से मारा है इनको। देखें, तो बजरी पैरेट को पूरा इन्होंने खा लिया। दोस्तों, तो हम दफना के आएंगे कुछ देर के अंदर।